राजस्थान के बारान शहर में भारी बारिश ने हालात बिगाड़ दिए हैं। शहर के मुख्य बाजार में पानी भर जाने से लोगों को भारी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। दुकानें और सड़कें पानी में डूबी हुई नजर आ रही हैं, जिससे जनजीवन पूरी तरह से प्रभावित हुआ है। वीडियो में साफ दिखाई दे रहा है कि बाजार के रास्ते तालाब जैसे नजर आ रहे हैं। लोगों को आने जाने में मुश्किल हो रही है और वाहन चालकों को भी काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। स्थानीय प्रशासन की ओर से लगातार हालात पर नजर रखी जा रही है और राहत कार्य जारी हैं। इस बीच मौसम विभाग ने अगले 24 घंटों तक और बारिश की संभावना जताई है। ऐसे में लोगों को सतर्क रहने और सुरक्षित स्थानों पर रहने की सलाह दी गई है।